एक 8 सुनिए 3 हावड़ा घटशिला मेमू एक्सप्रेस के सारी स्टॉपेजेस। ये ट्रेन सुबह 10:05 में हावड़ा से खुलता है और 2:05 में घटशिला पहुंचता है। इस ट्रेन का फर्स्ट हॉल्ट है संतरागाछी जंक्शन। इस ट्रेन का सेकंड हॉल्ट है आंडोल। इस ट्रेन का थर्ड हॉल्ट है बावरिया। फोर्थ हॉल्ट है उलुबेरिया। फिफ्थ हॉल्ट है बगनन। सिक्स्थ हॉल्ट है मेचेड़ा। एथ हॉल्ट है पंसकुरा जंक्शन। इस ट्रेन का नाइन्थ हॉल्ट है बालीचक। 10th हॉल्ट है खड़गपुर जंक्शन। इस ट्रेन का 11th हॉल्ट है कलाईकुंडा। 12th हॉल्ट है खेमसूली। 13th हॉल्ट है साडेहा। 14th हॉल्ट है बैंसताला। इस ट्रेन का 15th हॉल्ट है जरग्राम। 16th हॉल्ट है खाटखुरा। 17th हॉल्ट है गिधनी। 18th हॉल्ट है कानीमोहाली। 19th हॉल्ट है चकुलिया। 20th हॉल्ट है कोकपारा। इस ट्रेन का 21st